सिर्फ एक नेगेटिव बात तुम्हारी यादों को मिटा सकती है। साइकोलॉजी के 5 खतरनाक फैक्ट। नंबर 1, यदि आप खुशी में रोते हैं तो पहला आंसू दाहिनी आंख से आएगा, लेकिन आप दुखी में रोते हैं तो पहला आंसू बाईं आंख से आएगा। नंबर 2, एक भी नकारात्मक बात सुनने से कम 5 सकारात्मक यादें नष्ट हो सकती है। नंबर 3, ऐसा लगता है कि आप विनाशकारी घटनाओं की अपेक्षा किसी विशिष्ट व्यक्ति के बारे में अधिक सोचते हैं। नंबर 4, तनाव के कारण चीजों को याद रखना मुश्किल हो सकता है। अपनी याददाश्त वापस पाने के लिए ब्रेक ले, गहरी सांस लेने का अभ्यास करें या थोड़ी देर टहले। नंबर 5, अगर आप खुशी नहीं है तो भी सिर्फ मुस्कुराने से आपको अच्छा महसूस हो सकता है। जब आप मुस्कुराते हैं तो आपका ब्रेन डोपामिन और सेरोटोनिन जैसी फील गुड हार्मोन रिलीज करता है। ऐसी वीडियो देखने के लिए फॉलो कर सकती हो। थैंक यू, बाय।